अस्सलामुअलैकुम दोस्तों। आज हमारी फैमिली में एक मेंबर ऐड हुआ है जो कि एक औषधीय पौधा है जिसका नाम अड़ूसी है। खासकर ये खांसी, सर्दी और सांस की बीमारियों में बहुत काम आता है। इसकी पत्तियों से काढ़ा या जूस बनाकर इस्तेमाल किया जा सकता है। यह एक प्राकृतिक दवा के तौर पे काम आता है और खांसी को ये जड़ मूल से खत्म कर देता है। अगर आप भी औषधीय पौधा लगाना चाहते हैं तो अड़ूसी का पौधा जरूर लगाएं। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरी चैनल को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।